best. How well they compliment each other. That's a sentence that we take it. Let's have one more. Tall. ठीक है, इसको यूनिक बोलना था तो उसने अपनी तरफ से बोल दिया. ओके, लेट्स गो दिस वे. या योर नेम एंड वन एडजेक्टिव फॉर बोथ ऑफ देम. हाय, माय नेम इज संकेत मेहता. उन सब ने सब खत्म कर दिए. सोच लो, सोच लो. से एवरीथिंग हार्ड वर्किंग ब्यूटीफुल या टॉल. ब्रो पास है तो. हाय, माय नेम इज अनिरुद्ध शर्मा एंड देयर पर्सनालिटी इज अमेजिंग. Me, Rio, but both of them are very different but same at the same time. I've been seeing your content for a long time now, and I think they are very different, but they complement each other very well. Meri pyari behne. I'm Arsha, and I think it's not a sentence, but they're both gorgeous inside out. Absolutely. Alia. All right, so before we move on, I would request. Oh yeah, अच्छा हाँ, ये छुप गया था, ये छुपा हुआ था. I manage Aashna. Hopefully, we'll manage Khushi also in the future, along with Mana, Gunnati, and Sanket. But hello. बंदे के बारे में ही सोचता हूँ. But yes, two dedicatedly hardworking. Futuristic influencers and hopefully to be really big celebrities. Wonderful. Okay, now these both girls are gonna teach all of us the hook step of the song, and then we will listen to the song and dance to it. Okay. So audio यहाँ है, video हम खुद create कर लेते हैं भाई. What's it? Yes, yes. Teach us some steps. Yeah, okay. Step forward, थोड़ा सा. Are you okay? Yeah, yeah. Yeah, teach us. Just take a step, बता दो, and then we go to the song. Just tell any basic one. Yeah, I'm teacher. Welcome to my dance class. And हम करने वाले हैं the hook step of the song. So it goes like, सोनी गुजरात नी, सुन मेरी बात नी. One, two, three, four. सोनी गुजराती सुन मेरी बात नहीं. Okay. Okay. Can we have the audio, please? Woohoo! एक बार दोनों तालियां. All right, एक बार जोरदार तालियां गाने के लिए, and जोरदार तालियां to all the friends and family right here who are here to support both these gorgeous girls who are making their debut on the silver screen. And can we have the cake, because कहते हैं ना मुंह मीठा कराना बहुत जरूरी है. So before we start the cake cutting ceremony, I would also request to come on stage Mr. Viral Motani, the backbone of this event, the founder of Beyond Music. और वैसे मैं आप सबको बताना चाहूँगा कि पाखी जी एक टैलेंटेड एक्ट्रेस तो है ही, पर ये दूसरों को काम देने में भी बहुत दिलचस्पी रखती है. बिकॉज शी इज ऑल्सो द को फाउंडर ऑफ बियॉन्ड म्यूजिक, द कंपनी बिहाइंड दिस वंडरफुल इवनिंग.
एंड ये नए टैलेंट को भी प्लेटफॉर्म देते हैं सो विच इज अ वेरी गुड थिंग एंड वी ऑल थैंक यू फॉर दैट मैम. कैन वी हैव द केक प्लीज. Alright, we are starting with the cake cutting very very shortly. मुंह मीठा करेंगे जिसको जो डाइट पे है उसका भी करा देंगे क्या. या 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 या. Alright, also we have amongst us a legendary producer, my very dear friend, as I always tell, the producer, the man behind movies like Bhoomi, Narendra Modi and many more, Sandeep Singh. Also, I would request to come on stage Mr. Raju Kareya ji, jo ki 50 saal se PR kar rahe hain hamari film industry mein. He is a legend, he is a living legend in the PR industry aur hum sabko pata hai ki public relations ki hamari is industry mein kya importance hai, image banane ki kya importance hai. To ek baar unka bhi zordar taaliyon se swagat kare taki wo hamare beech yahan aaye and they bless the girls. वेलकम सर, एक बार सर के लिए जोरदार तालियां. एंड लास्ट बट नॉट द लीस्ट ऑल्सो मिस्टर अजय केसवानी हु सांग द सॉन्ग डायमंड रिंग विद पाखी मैम, अ टैलेंटेड सिंगर. प्लीज ऑल फ्रेंड्स प्लीज कम टुगेदर, एक साथ एकजुट हो जाइए, फिर हम केक काटेंगे, कैलोरीज बढ़ाएंगे, फिर जिम जाएंगे. संदीप भाई, वेयर आर यू हाइडिंग? द मोस्ट शाई प्रोड्यूसर ऑफ बॉलीवुड आई टेल यू. इतनी अच्छी पिक्चरें बनाते हैं पर कैमरे के पीछे ही रहते हैं. वाओ, द केक सेज इट ऑल. इसमें टिकटॉक भी है, व्हाट्सएप भी है, इंस्टाग्राम भी है, फेसबुक भी है, विंक भी है, और पता नहीं कौन स्नैपचैट है, Pinterest भी है भाई, पता नहीं कितनी ऐप्स आ गई हैं आज के टाइम पे. But also we have with us my very close friend, my party buddy as I always say, Kunal Singh, जिसको आप नागिन 4 में देख रहे हैं. तो देखो टीवी के सारे सांप, नागिन, नेवले सब हमारे पास है आज मौजूद. बहुत अच्छी गैदरिंग है यहाँ पे और सिर्फ खुशी और आशना के लिए, because we all here to give them our love. Also, we have with us the very talented singer. He was one of my judges in an acting-based reality show, Ticket to Bollywood. And I remember he gifted me his watch on my birthday in the show. So, ma'am ne jab introduce kiya, maine kaha main introduction deta hu unki. So, the very talented Jasbir Jassi ji. My very dear brother. Arey, haath nahi lana, idhar aana hai aapko. Aapko main haq se bula sakta hu. Please, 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 Jasbir bhai. Late aate ho tumse. All right, so pura parivar ho gaya hamara ek saath. Arey, sab dost hai yaar. Mujhe introduction ki zarurat hi nahi hai. चलती फिरती इंसाइक्लोपीडिया. खैर, हाँ, मेरे बारे में सर्च कर लेना प्लीज. फॉलो मी ऑन इंस्टाग्राम, करण सिंह छाबड़ा इज माय आईडी. आई हैव जस्ट स्टार्टेड मेकिंग टिकटॉक्स, प्लीज सपोर्ट. बट मेरी प्रमोशन के अलावा, लेट्स हैव ऑन स्टेज मिस्टर राज सूरी, माय वेरी डियर फ्रेंड एंड अ फैंटास्टिक प्रोड्यूसर. ही हैज मेड सम ऑफ द आइकॉनिक सॉन्ग्स ऑफ बॉलीवुड एंड अ वेरी लवली गाय एंड अ वेरी जॉली पर्सन. प्लीज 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 मिस्टर राज, प्लीज कम ऑन स्टेज. एक बार राज सूरी जी के लिए जोरदार तालियां. राज जी के पास हर चीज का सलूशन है, ये मैं आपको लिख के दे सकता हूं. ऑलराइट, सो आई वुड रिक्वेस्ट एवरीवन टू प्लीज कम लिटिल फॉरवर्ड एंड लेट्स स्टार्ट विद द केक कटिंग सेरेमनी. केक बाद में कटेगा, मैं पत्रकार हूं, ये सब कैमरामैन है, इंट्रोडक्शन की जरूरत है. आपको सवाल पूछने हैं पहले? जी नहीं, नहीं. तो अच्छा, पीआर वर्सेस पत्रकार हो गया यहां से. काट ले जी, इजाजत है सर, आप सबकी इजाजत है तो केक काट ले, भूख लग रही है यार. All right, so let's have the cake cutting ceremony, ladies and gentlemen. Can we have some music, please?
Yeah. All right, we'll go for a quick photo op with all our esteemed guests right now. Where are Khushi and Aashna? Group photo. Ha, group photo. Khushi, Aashna, we'll have a photo op. It's cool, nahi hai yaar. ये मानव चाड़ो खिला बहुत जिम करता है ये इस लड़के को give him more, I'm telling you, it's my order. हाँ राजी जसबीर जी और let's have a photo, ladies and gentlemen. Khushi, please join us. अच्छा दोनों बहनों में लड़ाई होती है कभी? मैं करवाऊँ आज? एक फोटो इसके साथ ले लेते हैं. Next day मीडिया में वही चपेगी दूसरी घर जाके लड़ाई करने वाली है. All right, Khushi, Aashna, ma'am, Jasbir Baji, please step forward. दुश्मन क्या करें? दुश्मन भी आए. सबने मेरी वीडियो शेयर रखी है. देखिए तो बोल के Look here.
कहना चाहेंगे 50 साल हो चुके हैं आपको और जो है लड़कियां डेब्यू करने वाली का उनके लिए क्या ब्लेसिंग है आपको? जैसा कि आपने पूछा कि मुझे 50 साल हो चुके हैं, ये बात तो पूरी सही है कि 50 साल हो चुके हैं और मैंने कई सिंगरों के मैं पर्सनल पीआरओ भी रहा हूँ। और आज मैं इतना ही कहना चाहूँगा कि आज 2020 का ज़माना है और ये 2020 का ज़माने में अगर खुशियाँ ना मिले तो बात अधूरी रह जाती है। और ये जो गोड़ केरी है जिसको स्वीट अचार बोलते हैं, यह आने वाले कल का स्वीट अचार है। मुझे लगता है हाई क्लास से लेके सुपर क्लास तक के हर कोई इसको लाइक करेगा। बेस्ट ऑफ लक, बोथ ऑफ यू। देखे कहाँ पे सेंटर में हमने कभी नहीं सोचा था कि ऐसा कुछ होगा कि हमें मीका सिंह यानी इतनी ग्रेट कास्ट के साथ काम करने मिलेगा, विच इज़ अ वेरी बिग अपॉर्चुनिटी फॉर अस एंड हम बहुत ग्रेटफुल हैं कि हमें ये चांस मिला। ये खुशी का भी फर्स्ट म्यूजिक वीडियो है सो आई एम वेरी हैप्पी कि मुझे इसके साथ भी काम करने मिल रहा है ऑन हर फर्स्ट प्रोजेक्ट। वे सो एक्साइटेड, देयर आर सो मेनी पीपल हु हैव कम आउट टू सपोर्ट अस, वे सो थैंकफुल, सो ग्रेटफुल फॉर एवरीथिंग। सो एक्चुअली दे वर फ्रेंड्स विद माई मॉम एंड दे वॉन्टेड टू सिस्टर्स और टू पीपल दैट लुक्ड वेरी सिमिलर टू प्ले द पार्ट एंड हमें बहुत लोग बोलते हैं कि हम बहुत सिमिलर दिखते हैं, इसी रीज़न से हमें पिच किया गया एंड उन्हें हमारा काम पसंद आया, हमारा प्रोफाइल पसंद आया, इसीलिए उन्होंने हमें चूज़ किया। She wasn't present the day of the shoot, but like even before the shoot and like when we were shooting, she was constantly messaging us, on call with us, making sure everything was okay. She was giving us like, you know, little tips that we could, that's useful for like the shoot. So she was a very big help. उन्होंने तो हमको गुड वर्क या गुड जॉब भी बोलते तो बहुत बड़ी कॉम्प्लीमेंट होती, बट उन्होंने एक्चुअली हमको बोला कि उनको हमारा काम पसंद आया और उनको लगा कि हम काफ़ी हार्ड वर्किंग है। सो इट वाज अ वेरी एक्साइटिंग फीलिंग टू हियर दोज थिंग्स फ्रॉम हिम एंड ही इज सो हम्बल, ही यूज्ड टू कम टू अस लाइक यू नो बिटवीन शॉट्स एंड से लाइक यू नो यू आर लाइक डूइंग अ गुड जॉब एंड लाइक चेक इन ऑन अस एंड इट वाज जस्ट वेरी अमेजिंग टू वर्क विद हिम। वैसे तो ओवरऑल इट वाज अ वेरी फन एक्सपीरियंस बिकॉज बीइंग ऑन सेट इटसेल्फ मेरे को बहुत मज़ा आता है, बट वन मेमोरी आई हैव इज हमारी जो आउटफिट थी इन द म्यूजिक वीडियो वाज वेरी कैसे बोलूँ मैं, हमें बहुत प्रॉब्लमेटिक आउटफिट मिला था, बट यस बाय द एंड ऑफ द शूट हमारे पूरे बॉडी पे स्क्रैचेस मार्क्स ये वो सब था, बट इट वाज वर्थ इट। आप देखो के वीडियो में वर्थ इट है डेफिनेटली। आई थिंक वन थिंग दैट आई कैन रिमेंबर इज shooting those dance steps at 3 in the morning. Yeah. And we were so tired, but like, you know, once you get in front of the camera, like your mood changes. Completely. And it was like so new to like both of us to work with such a big crew and the cast. I think main thoda frequent hu with dance and also mera पिकिंग अप पेस वॉज वेरी नॉर्मल, बट एक्चुअली खुशी का फर्स्ट टाइम था एंड मैं काफ़ी सरप्राइज थी कि वो बहुत जल्दी इन कंपेरिजन पिकअप कर रही थी बिकॉज मैं एक्चुअली एक्सपेक्ट नहीं कर रही थी कि वो इतनी क्विक रहेगी। आई थिंक बोथ ऑफ अस लाइक डिड इट लाइक इक्वली वेल। दे वर वेरी सपोर्टिव, मुझे फ्रॉम द बिगिनिंग ऑफ द शूट मुझे मैसेजेस आ रहे थे फ्रॉम एवरीबडी चेकिंग इन के सब शूट ठीक चल रहा है, दे वो विशिंग मी गुड लक एंड एज यू कैन सी यहाँ पे सब प्रेजेंट है टू ऑब्वियसली सपोर्ट अस। इट वॉज अ लॉट ऑफ फन एक्चुअली बिकॉज मैं जब कार्तिक के साथ शूट कर रही थी हम थ्रू आउट हंस रहे थे और कुछ करने के लिए नहीं था हमारे पास वहाँ पे, सो एवरी टेक दैट वी वर डूइंग हम बस हंसी रहे थे। और
I think hardworking and funny. वैलेंटाइन डे प्लान है कि मैं इसको इसको डिनर के लिए लेके जाऊंगी. वी आर ईच अदर्स वैलेंटाइन. अगर मेरे कंट्रोल में होगा डेफिनेटली हो पाएगा, बट ऑफकोर्स हम एक राइट अपॉर्चुनिटी एंड एक राइट गाने के लिए वेट करेंगे. डेफिनेटली समबडी दैट वांट्स टू पिच अस टुगेदर, बट या डेफिनेटली हम एक्साइटेड है उसके लिए. करेक्ट. ऑफकोर्स एज आई सेड अभी संकेत के बारे में भी, मैं मानव के साथ भी ऑफकोर्स डेफिनेटली काम करना चाहूँगी, बिकॉज शूटिंग वॉज अमेजिंग. वी वर ओनली लाफिंग थ्रू आउट, सो काम फील ही नहीं होता है. सो डेफिनेटली ऑफकोर्स आई वुड बी एक्साइटेड टू डू अनदर प्रोजेक्ट. आई डोंट थिंक हम कोई ट्रिप प्लान करने वाले हैं इस बार, बिकॉज आपने देखा होगा कि हम बहुत ट्रिप्स कर चुके हैं. तो इस टाइम हम शायद एक अच्छे से डिनर पे जाएंगे और बस. I would only want to say ke I'm forever grateful, forever in awe of everything that you guys do for us, from making edits to checking our updates, from seeing our videos to following, liking, commenting, sharing, everything that you do, I'm forever grateful for that. So thank you so much and I love you all. Just a very, very big thank you from both of us for supporting us, for commenting things. We're always like, you know, checking up on what people are commenting, and so much love that we get. So thank you so much. आई थिंक वैलेंटाइंस डे पे मैं ये कहना चाहूँगी कि कपल्स तो साथ जाते हैं, इस टाइम आप अपनी गर्लफ्रेंड्स या अपने बेस्ट फ्रेंड्स के साथ मनाओ. यू कैन टेक योरसेल्फ टू डिनर, व्हाई नॉट. थैंक यू सो मच. थैंक यू. हाँ जी, मैं वीडियो देख चुका हूँ इसकी एंड मेरे को बहुत ही ज़्यादा पसंद आया. गाना बहुत बड़ा है बिकॉज मिक्का सर ने गाया है, एंड मैं बहुत ही, जब मैं वीडियो देख रहा था मैं बहुत ज़्यादा खुश था, बिकॉज आशना प्लस खुशी दोनों है उसमें, एंड खुशी का फर्स्ट सॉन्ग है. तो आई वॉज़ वेरी वेरी हैप्पी एंड लाइक वेरी वेरी प्राउड ऑफ देम कि एकदम से इतना बड़ा उनको स्टार्ट मिला, किक मिली है दोनों को. एंड वीडियो मैंने इतना अच्छा परफॉर्म किया है, आशना तो मेरे को पता ही है बिकॉज मैंने उससे ज़्यादा वर्क किया हुआ है. इट्स अ वेरी गुड परफॉर्मर एंड अ डांसर टू. एंड खुशी का वॉज सरप्राइज कि पहली वीडियो में लग ही नहीं रहा कि उसकी पहली वीडियो है. शी हैज़ डन सच अ ग्रेट जॉब. बहुत ही ज़्यादा क्लोज बिकॉज मैं इनको 2-3 साल से जानता हूँ. आशना तो मेरी बेस्ट फ्रेंड है एंड हम रोज़ चिल साथ में ही करते हैं सारे फ्रेंड्स. एंड खुशी भी बहुत क्लोज है हमारे, क्योंकि हम जब भी कुछ गैदर होते हैं तो हम सब साथ ही होते हैं. तो दे आर लाइक फैमिली टू मी. डेफिनेटली मैंने आशना के साथ म्यूजिक वीडियो भी फर्स्ट उसी के साथ आशना के साथ की थी, एंड मेरा फर्स्ट कैलेंडर शूट जो अमित खन्ना सर के साथ था वो भी हमने साथ में किया. तो मेरा लकीली हम दोनों एक दूसरे के लिए बहुत लकी हैं. तो या थैंक यू, जो जिन्होंने भी वो प्यार दिया उस वीडियो को, तो थैंक यू सो मच. नहीं अभी तो मैं अपने आप पर वर्क कर रहा हूँ. 2020 इज़ ऑल अबाउट मी ट्रांसफॉर्मिंग मी इन अ बेटर वर्जन. तो मैं अभी अपने आप पे काम कर रहा हूँ, जब रेडी हो जाऊँगा तो डेफिनेटली यू विल सी समथिंग सून. वैलेंटाइन डे मोस्ट प्रॉब्ली मैं हमेशा अपनी मॉम के साथ ही बनाता हूँ, बिकॉज शी इज़ माई वैलेंटाइन फॉर एवर. अभी तो मैं उनके साथ ही बनाने का सोच रहा हूँ. मोस्ट प्रॉब्ली आई विल गो टू माई होम. या आई एम लाइक वेरी लकी कि मेरे को इतने बड़े बड़े लोगों के साथ मिलने का मौका मिल रहा है. तो आदित्य सर इन्वाइटेड मैनी इन्फ्लुएंसर्स वहाँ पे, एंड यू वॉन्टेड टू नो कि हम सबके रिव्यूज़ क्या हैं, बिकॉज वी कीप ऑन ट्रैवलिंग टू डिफरेंट प्लेसेज. तो यू वॉन्टेड टू नो कि कैसे हम महाराष्ट्र टूरिज़म को और प्रमोट कर सकते हैं, एंड कैसे और चीज़ें कर सकते हैं जिससे कि लोग अट्रैक्ट हो महाराष्ट्र की तरफ. तो इट वॉज अ वेरी फन सेशन सर के साथ, बहुत ही ज़्यादा बातें करने को मिली, बहुत कुछ सीखने को मिला उनसे.
तो इट वॉज ग्रेट मीटिंग विद हिम एंड हमने भी अपने रिव्यूज बताए उनको कि क्या क्या हो सकता है और एंड ही इज़ वेरी कीन टू मीट अगेन सबको तो होपफुली दोबारा उनसे मिलेंगे एंड अपने रिव्यूज़ बताते रहेंगे उनको कि जहाँ भी उनको ज़रूरत पड़ेगी हम तो उनके लिए हमेशा वहाँ पे हैं. थैंक यू. जी देखो जैसे मीका हमेशा बोलता है कि सारे उसकी नकल करते हैं, इस बार मीका ने मेरी नकल की है. गुजरात दिल लगी कुड़ी गुजराती के बाद उसने कुड़ी गुजरातनी जो है वो गाना गाया और खुशी और आशना दोनों ने मतलब अच्छा परफॉर्म किया है. बहुत बहुत मुबारक और आपको बहुत बहुत मुबारक कि आपने इतना अच्छा लॉन्च भी किया और इतने सारे अगर टिकटॉकर उनके साथ हैं तो गाना जो है वो डेफिनेटली हिट है और बहुत बहुत मुबारक. वेरी वेरी नाइस परफॉर्मेंस क्योंकि एक अंदर से जो परफॉर्मेंस होती है ना दिल की जो परफॉर्मेंस होती है दिमाग से तो सब लोग परफॉर्म कर लेते हैं जो दिल से परफॉर्मेंस होती है उसका अलग ही मज़ा होता है. सो आप देखना कि ये एक तो गुजरात है और एक मीका पंजाब है और एक यूपी है साउथ इंडियन है. चट्टी हूँ. बहुत बहुत मुबारक इस वाले गाने की. एक मुंडा पंजाबी जिद नैन शराबी एक मुंडा पंजाबी जिद नैन शराबी ओनू लावी लवी आख दियो दिल लगी कुड़ी ओए दिल लगी कुड़ी गुजरातनी. थैंक यू सुपर. थैंक यू. बिल्कुल मुझे बहुत ही अच्छा लगा खुशी का और मुझे का ये गाना सुन के और मैं आई फ्रॉम माई हेड इट्स हेटियस्ट कंग्रेचुलेशन फ्रॉम माई साइड और मैं पाखी जी को और खुशी जी को और पूरे जी को बहुत बहुत शुभकामनाएं देना चाहता हूँ. हाँ जी बिल्कुल. दिस इज हिज फर्स्ट गुजराती बिल्कुल और ऐसा लग ही नहीं रहा कि मीका जी ने पहली बार गुजराती गाया. बिल्कुल बहुत अच्छा ये गाना और बहुत ही पार्टी एंथम है ये एंड आई विश एंड आई होप कि दिस सॉन्ग विल डू वंडर्स फॉर ऑल ऑफ देम हु इन्वॉल्व इन दिस सॉन्ग. हाँ जी बिल्कुल. मेरा अभी मनमर्जिया में मैंने दो गाने उसमें गाए थे उसमें से गाना उसमें काला ना सफ़ेद है काला ना सफ़ेद है इश्क दा रंग यारा ग्रे वाला शेड हो इश्क नजरिया बदले ने रोमांस दे तेवर इश्क नजरिया इश्क नजरिया गलतियां जे हो भी जान कदी सोरियां बोलन दी लोड़ नहीं सोना हो गए प्यार कभी. थैंक यू. Everyone, thank you so much for coming here. I'm so happy that आप लोग हमेशा मेरी जो भी फिल्में रही है उस वक्त आप लोग आते हैं कवरेज करते हैं और काफ़ी पॉजिटिव हमेशा मेरे बारे में लिखे हैं. मुझे कभी भी मीडिया ने लेट डाउन नहीं किया है बहुत सपोर्ट दिया है तो आई एम सो हैप्पी दैट आप सब लोग यहाँ पर आए और आज आशना और खुशी के लिए अपनी ब्लेसिंग्स भी दे रहे हैं और एक
पॉजिटिविटी मुझे नज़र आती है जब भी आप लोग जुड़ते हैं. थैंक यू सो मच, थैंक्स अ लॉट फॉर कमिंग. टू टेल यू फ्रेंकली, जब ये सवाल उठा कि ओके वी वॉन्ट टू डू समथिंग इन द मीडिया फील्ड, तो मेरा सबसे पहले ये सवाल था कि आपके अपने फैंस कलेक्ट करना या फैंस होना ये बहुत बड़ी बात है. इसके लिए भगवान की मेहर आपके साथ में होनी चाहिए कि आप में उस तरह की जो कला है उस प्लेटफॉर्म पे आप उसको लेके जाओ और लोगों के दिल में अपने लिए अपने टैलेंट पे जगह बनाओ. तो सबसे पहले तो आप लोग कुछ करके दिखाइए, फैंस इकट्ठा करके दिखाइए, तो मैं मानूं कि हाँ आप लोग उतनी मेहनत उतनी डेडिकेशन, क्योंकि हमारी ग्लैमर इंडस्ट्री दिखने में बड़ी ग्लैमरस है लेकिन इसके पीछे जितनी शिद्दत और जितना डेडिकेशन चाहिए वो आज मुझे लगता है यंगस्टर्स उतना ला पाएंगे नहीं ला पाएंगे इस बात को लेके हमेशा दुविधा रहते हैं, क्योंकि घर में हमेशा पैम्पर्ड होते हैं, घर के बाहर जाके जब प्रूव करो तब लोहा मनवाए हो ये बात साबित होगी. एंड आई वॉज वेरी सरप्राइज जब कहीं ना कहीं शुरुआत में टिकटॉक फन और मस्ती के हिसाब से शुरू किया गया, उसका हमेशा एम रहा है कि शी वॉन्ट्स टू बी अ वेरी बिग ब्लॉगर और वो ब्लॉगिंग में ज़्यादा इंटरेस्ट रख रही थी. तो जब उसने टिकटॉक शुरू किया, फ्रेंड्स हुए और काफ़ी अच्छा उनका ग्रुप हुआ, अच्छा कंटेंट क्रिएट करने लगी और लिखने लगी, तो चीज़ें समझ में आने लगी कि ओके उसको फिल्मिंग की समझ है, एडिटिंग की समझ है, उसको जो इंटरेस्ट है वो राइट डायरेक्शन में है. एंड देन आई स्टार्टेड लुकिंग आउट फॉर गुड अपॉर्चुनिटीज़ विच वुड रियली टेक हर ऑन अ डिफरेंट हाइट. एंड टू माई सरप्राइज पार्थिव जी की पार्थिव गोहिल जिनकी ये फिल्म है सोल सूत्रा प्रेजेंस गोलकेरी, इट इज़ अ गुजराती फिल्म, बट फॉर द फर्स्ट टाइम उन लोगों को ये था कि इस फिल्म में हम लोग कुछ एक पेपी नंबर रखना चाह रहे हैं जो कि मोर ऑफ हिंदी नोट पे होगा लेकिन कुड़ी गुजरात की होगी. तो जब ये सोचा गया मैंने देखा कि उनका सेटअप बहुत प्यारा था. मूवी में भी अगर देखेंगे तो उसमें मानसी पारिक जी है जो बहुत अच्छी परफॉर्मर रही है, उन्होंने बहुत अच्छी अच्छी फिल्में जैसे उरी जैसी फिल्में की है और परफॉर्मेंस से प्रूव किया है. मल्हार ये गुजरात से बहुत ही टैलेंटेड परफॉर्मर एक्टर रहे हैं जिनका बहुत बड़ा नाम है. पार्थिव जी इन हिमसेल्फ ही हैज़ अ वेरी बिग नेम एज अ सिंगर, सो आई वॉज वेरी इम्प्रेस्ड विद द होल सेटअप. एंड टू टॉप इट ऑल वी हैड द ओनली वन द ग्रेट सिंगर दैट वी हैव इज मिका सिंह, जिनके ये लिरिक्स भी है, जिनका ये गाना भी है और गाने में उनके बोल और सिंगिंग भी है. तो मैंने कहा ये तो सब सोने पे सुहागा वाला इक्वेशन हो गया है फॉर देम टू वेंचर ऑन टू सिल्वर स्क्रीन. एंड दैट्स हाउ वी वेंट अहेड विद द सॉन्ग एंड वेरी सून यू विल सी दैट ग्लिम्स ऑफ द सॉन्ग ऑल्सो. लेकिन मैं ज़रूर कहूँगी कि गोलकेरी का अभी जो फिल्म का वर्जन निकला हुआ है सॉन्ग का वो आप लोग ज़रूर देखिएगा. ये फिल्म भी बहुत ही प्यारी है, इट्स ऑल अबाउट रिलेशनशिप्स एंड किस तरीके से एंगेजमेंट टू रिलेशनशिप में मतलब चेंजेस होते जाते हैं, शादी तक क्या क्या प्रॉब्लम्स होती है और किस तरह से मन मुटाव होता है यंगस्टर्स में, पेरेंट्स किस तरह से मनाने की कोशिश करते हैं. तो एवरी फैमिली कैन रिलेट टू दिस फिल्म, इट्स अ वेरी ब्यूटीफुल कॉन्सेप्ट एंड आई रियली कॉन्ग्रेचुलेटेड देम दैट दे केम अप विद समथिंग लाइक दिस एज देयर फर्स्ट फिल्म. सो आई वॉज वेरी हैप्पी एंड आई थिंक देर कुड बी नो परफेक्ट ब्रेक दैन दिस, बिकॉज आई थिंक विद वीडियो एल्बम एंड यू लॉन्च यू गेट टू नो वेदर दे आर टैलेंटेड और नो. And I think every expression of theirs tells me that I'm sure they will do some noise about themselves in the industry. And of course, that will be possible with all your blessings. And I'm very happy and thankful that you all have come here. Aur aap logon ne apna waqt diya. Thank you so much. Thanks a lot. Mujhe lagta hai ki बच्चे अपने घर में ज़्यादा पैम्पर्ड रहते हैं, जब वो बाहर जाकर काम करते हैं और उसको सफ़र को वो अपनी टैलेंट पे अपने हार्डवर्क पे करते हैं तो उसका मज़ा एक अलग होता है. सो आई वुड रियली वॉन्ट एनी पेरेंट जो भी मतलब बिजनेस अपना रखते हैं वो अपने घर में बिजनेस जब करते हैं उनको बच्चों को पहले आप बाहर ग्राउंड लेवल से काम करने दीजिए, ओनली देन दे विल अंडरस्टैंड द इम्पॉर्टेंस एंड वैल्यू फॉर मनी. और मुझे लगता है कि उससे एक बेसिक ग्राउंडेड नेचर इंसान को समझ में आता है कि आपको कैसे शुरू करना है, कैसे सबसे प्यार से रहना है. ये चीज़ें मुझे लगता है जब आप बाहर जाते हो लोगों से मिलते हो तभी आपको समझ में आता है. तो मुझे लगता है ये उनके लिए परफेक्ट ब्रेक है और इससे बेटर चीज़ नहीं हो सकती है कि वो अपने टैलेंट पे जो करें, मुझे उसमें सबसे बड़ी खुशी होगी.
Yes, I rediscovered myself as a singer with a song called Diamond Ring. हमने beyond music में काफी हमारे talents हैं, तो we tried pitching one of a good friend संजीव चतुर्वेदी जी and अजय केसवानी जी और उनके ये फिल्म में उनके basically album में ये गाना जा रहा था and they really liked my voice because it was different and I started my journey as a singer. So yeah, I am nothing, I am no one, but with the love of everyone, always there is some kind of appreciation that I end up getting. ये मेरा ये मेरा ये मेरे अच्छे कर्म हैं, यही मैं कहूँगी. Thank you so much. आशना और खुशी बहुत अच्छी लगी है सॉन्ग में, बहुत ज़्यादा अच्छी लगी है. सॉन्ग भी बहुत अच्छा है, सॉन्ग भी बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा है. एंड वी ऑल आर सो प्राउड ऑफ यू. बहुत सेक्शन बना होगा. वो भी डाल गया. हार्ड वर्किंग बहुत है दोनों. बहुत अच्छी है, बहुत अच्छी है दोनों. हर चीज़ में बहुत अच्छी है. सभी ने सीक्रेट चुप चुप के हार्वर्ड आपको दो दिन में दिखने मिल जाएगा. थोड़ा सा टाइम बहुत उसको एक सेटअप कर लें, उसके बाद आप